आज हम लोग बनाएंगे मुर्गी स्वीट्स। इस लॉकडाउन में सब लोग बाजार का दुकान का हम लोग कुछ खा नहीं सकते हैं, कोई भी मार्केट खुल नहीं रहा है, इसलिए हमें अपने घर में ही रहना है और हमें हेल्दी खाना खाना है। लेकिन आज हम लोग एक अलग तरीके से हेल्दी खाना भी बनाएंगे और ये स्वीट्स बहुत ही अच्छा है। इस डिश को बनाने के लिए हमें चाहिए आटा। आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने आटा यूज़ किया है। इसके लिए हमें चाहिए गुड़, चॉकलेट सिरप, पानी, घी, थोड़ा सा नमक और रिफाइंड ऑयल। सबसे पहले हम आटे में थोड़ा सा नमक डालेंगे और घी डालेंगे। इसका डो तैयार करने से पहले हम लोग गुड़ में थोड़ा पानी डाल देंगे। घी को अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका हम लोग सॉफ्ट नहीं, थोड़ा कड़क डो इसका तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे इसमें। पूरी के आटे का डो आप तैयार करते हैं, उससे थोड़ा सा कड़क होना चाहिए। अब ये हमारा डो रेडी हो गया है। इसके बाद हम लोग अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल या घी, आप कुछ भी यूज कर सकते हो, और इसका छोटा छोटा हम लोग बॉल बनाएंगे। हमारे बॉल रेडी हो चुके हैं। तब तक हम लोग अपना गैस ऑन कर लेंगे ताकि हमारा तेल गर्म हो जाए, और हम कड़छी की सहायता से इसको इस प्रकार एक शेप दे देंगे। आप किसी भी तरह का दे सकते हो, आपको जो भी अच्छा लगे। हमारा तेल गरम हो चुका है, इसमें हम छोटा सा बॉल डाल के देखेंगे। हमारा तेल अच्छे से गरम हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके इसको डालेंगे। हमने पैन चढ़ा लिया हुआ है, इसमें हम अपना जो गुड़ है उसको हमने अच्छे से मेल्ट करके और छन्नी से छान लिया है। इसको हम पैन में डालेंगे। और इसको हम एकदम अच्छे से चीकी के जैसा चीकी का प्याज होता है चाशनी, वैसा प्याज करेंगे। ये देखिए एकदम अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। हमें ऐसे ही निकालना है इस बॉल को। अभी ये देखिए हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तब तक हम इसमें चॉकलेट सिरप अपना भर लेते हैं, ये जो ताकि अंदर तक चॉकलेट सिरप अच्छे से चले जाए। देखिए ये हमारा डिश अब रेडी हो चुका है। ये मैंने चॉकलेट सिरप के साथ बनाया है और ये गुड़ के साथ बनाया है।